بسم اللہ الرحمن الرحیم پاکستان از انڈیٹڈ ود ایزلی دا ورسٹ فلڈنگ ان اوور اے ڈیکیڈ اینڈ پاسبلی دا ورسٹ فلڈنگ اٹس ایور ایکسپیرینس دا ہول کنٹری از اے واش بوتھ ان دی ٹریجڈی آف دا فلڈ اٹ سیلف مگر اس سے زیادہ اہم جو اس وقت ہیومن امپیکٹ ہے اس کا اور جو لوگ تصاویر دیکھ رہے ہیں اور مناظر دیکھ رہے ہیں اس سے لوگ پریشان بھی بہت ہیں اور سب جو ہے وہ مدد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں سو گیون دا سچویشن ایز اٹ از وی بن فالوئنگ ایوری بڈی از بن فالوئنگ یو نو دا سچویشن اینڈ وانٹس ٹو ہیلپ اینڈ یسٹرڈے اور رادر ڈے بیفور نازش بروہی ہو از سرٹنلی اے فرینڈ آف مائن اینڈ ہیز ورکڈ ود باد لیب اینڈ از ریئلی one of the most knowledgeable social activists in the country and somebody that has deep and a long set of experiences in how to deal with these kinds of situations. She put up a thread that I thought isko hame jo hai expand is pe karna chahiye aur isko urdu mein bhi jo hai wo translate kya kare isko jo hai discuss karte hain urdu mein. To maine nazish se ijazat li کہ یہ ہم کر سکتے ہیں تو انہوں نے ایز آئی ایکسپیکٹڈ شی سیڈ آف کورس وی کین تو میں نے سوچا کہ اس کو ہم کرتے ہیں تو تھینک یو نازش فار ڈوئنگ دس اینڈ تھینک یو فار دس امیزنگ تھریڈ یہاں سے میں کوشش کروں گا ہم زیادہ تر انگریزی میں بات کریں لیکن جو 10 لیسنس تھے فلڈ مینجمنٹ کے جو 10 کی لیسنس تھے وہ اور میں پہلا لیسن جو ہے وہ میں نے پوسٹ کر دیا ہے وہ آبویسلی ٹویٹر پہ بھی ہے اور ادھر ہم نے اس کو ری شیپ یا ری فریم کر کے پریزنٹ کیا ہے اور اس میں اردو میں بھی ہم نے اس کو ٹرانسلیٹ کیا ہے تو بس چاہے میں یہ رہا تھا کہ ہر پوائنٹ کو ذرا تھوڑا سا آپ مزید ایکسپلین کر سکیں بفور وی بگن جسٹ ٹیل اس اے لٹل بٹ اباؤٹ یہ جو آپ نے کام کیا تھا اور یہ جو لیسنز ہیں وہ اس کی کانٹیکسٹ کیا تھی تاکہ لوگوں کو کلیئر ہو کہ یہ ایک واقعی ایک ڈیپتھ سے جو ہے منسلک ہے ڈیپتھ آف ایکسپیرینس سے نازش جی تھینک یو مشرف اس وقت جی میں ریسرچ کا کام کر رہی ہوں مگر ماضی میں میں ڈیولپمنٹ سیکٹر آرگنائزیشنز جو آن گراؤنڈ کام کر رہی ہیں ان کے ساتھ میں نے 20 سال کام کیا ہے مختلف علاقوں میں پاکستان میں بھی عراق میں بھی افغانستان میں بھی اس وقت جو میں نے یہ لیسنز جو کہا تھا کہ اس کے شاید ماضی کے ایکسپیرینس سے ہم تھوڑا کچھ نکال سکیں دس واز بیسڈ جو میں نے کام 2010 اور 2011 کے سیلاب میں کیا تھا اکراس دا فلڈ زون گلگت بلتستان میں نہیں مگر اس کے علاوہ باقی علاقوں میں میں 2 دفعہ اوپر سے نیچے مختلف ڈیمیج اینڈ نیڈز اسیسمنٹس اور جینڈر اسیسمنٹس اس کے لیے گئی تھی جب فلڈ کے دوران اور اس کے بعد بھی اور وہ جو پاکستان میں 2005 کے اندر زلزلہ آیا تھا اس وقت بھی میں ایک ریسرچ ایک ریلیف ٹیم کو ہیڈ کر رہی تھی سربالا اور باغ کے علاقے میں کشمیر میں تو ان اس کی بنیاد پر سرٹن چیزیں ہیں جو جب ہم پہلی دفعہ نکلتے ہیں مدد کرنے کے لیے ہمیں شاید اتنا اندازہ ہوتا نہیں ہے مگر یو نو اٹس اے ٹرائل بائی فائر میں نے بھی اسی طرح سیکھا تھا کوئی گائیڈ لائنس پہلے سے موجود نہیں تھیں بہت ساری چیزیں غلط سلط کرنے کے بعد سمجھ آئی تھیں مگر اس کے بعد میں نے بہت سٹرکچرڈ ایک آرگنائز سسٹمیٹک طریقے سے مختلف اداروں کے ساتھ اس پہ کام کیا ہے اور تو اس لیے مجھے لگا تھا کہ جو ہمارے ویسے جاگن میں سراؤنڈڈ جو لرننگز ہوتی ہیں ان کو ہم عام لوگوں کے لیے کیونکہ جب اس طرح کی ایمرجنسیز ہوتی ہیں ہمارے قوم میں بہت لوگوں کے اندر ایک دوسرے کے لیے ایک لیول آف کنیکشن ہوتا ہے وہ خود جا کے مدد کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس لیے بنایا گیا تھا تاکہ اگر آپ مدد کرنے کے لیے خود جا رہے ہیں یا کسی کے تھرو جا رہے ہیں تو سرٹن چیزیں ذہن میں رکھیں یہ زبردست آئی تھنک دیٹس ایگزیکٹلی یہی آئیڈیا تھا کہ تھوڑا اس پہ آپ سے پھر پوچھیں تو لیٹس گیٹ رائٹ انٹو اٹ یہ 10 اسباق ہیں یا 10 کی لیسنز ہیں لیسن 1 آپ نے کہا کہ 3 جگہوں پہ دیئرز پیپل کیمپ ان 3 پلیسز ڈیزیگنیٹڈ کیمپس میک شفٹ کیمپس اور ڈیمیج اسٹرکچرز آن سائٹ اور نیئر دا ہوم اس پہ ذرا میں نے یہ جو اردو ٹرانسلیشن اس کی اس کو وہ اسکرین پہ ڈالا ہے اس پہ ذرا تھوڑا تھوڑا جو ہے ذرا سمجھائیں کہ یہ جو 3 جگہوں پہ لوگوں کی جو ہے جو سیٹل ہوتے ہیں آفٹر دا کلامٹی آفٹر دا ڈیزاسٹر تو یہ کیا کیا ہیں نامزد کیمپ جو ہے وہ کون کون تیار کرتا ہے
और आरजी कैंप जो है वो कैसे होते हैं, और फिर ये घरों के करीब जो तबाहशुदा इलाके होते हैं उन पे जो है किस तरह से तफरीक इनमें कैसे होती है? तो ये जी जो हम जिसे नामजद कैंप कह रहे हैं, ये एक्चुअली कोई परमानेंट स्ट्रक्चर्स हैं नहीं। अक्सर बेशतर ये सरकारी जो भी बिल्डिंग्स होती हैं, ज़्यादातर स्कूलों के अंदर उन्हें खाली कर दिया जाता है, क्योंकि हमारे पास जाहिर सी बात है फ्री स्टैंडिंग स्ट्रक्चर्स इस तरह के हैं नहीं कि कोई मुसीबत इस तरह की आएगी तो लोग यहाँ आएंगे। हमारे पास वसाइल की कमी है, तो उस वक्त जो भी सरकारी बिल्डिंग्स होती हैं उन्हें इवैक्यूएट, उनको खाली करके उनको लोगों के लिए दिया जाता है। मोस्टली दीज डेजिग्नेटेड कैंप्स आर गवर्नमेंट स्कूल्स, गर्ल्स स्कूल, बॉयज स्कूल्स, इनका फिर हशर हो जाता है और फिर उसके बाद हुकूमत को बहुत इन्वेस्टमेंट करनी होती है उस स्कूल को रिस्टोर करने के लिए, मगर वो आगे की बात है। उस वक्त जब इन्हें कैंप्स को नामजद किया जाता है तो उसके अंदर सरकारी तौर पर एड पहुंच जाती है, उन्हें दो वक्त का, अगर तीन वक्त का नहीं तो दो वक्त का खाना देने की कोशिश होती है। सैलाब के अंदर ड्राई राशन की भी बहुत जरूरी होती है, मगर क्योंकि जमीन गीली होती है तो आप आग चूल्हा जला नहीं सकते, लकड़ी सारी गीली हो चुकी होती है कि पका पकाया खाना उधर तक पहुंचाया जाए। जो अक्सर इस तरह की कैपेसिटी के दिन में दो दफा कर सके, अक्सर ये सिर्फ सरकारी सिस्टम के अंदर ये कैपेसिटी होती है। और जो नामजद कैंप्स होती है वहां पर पहुंचाना रिलेटिवली आसान होता है, क्योंकि लोग क्लस्टर हुए हुए होते हैं, बिखरे हुए नहीं होते, एक ही जगह पे होते हैं और आपको पता है कि जी यहाँ पर आपने पहुंचाना है दिन में दो दफा। वहां पर अक्सर स्कूल्स को जो कैंप्स बनाते हैं वहाँ पर डॉक्टर्स भी पहुँच जाते हैं या हुकूमत लेके जाती है, वहाँ पे कैंप्स लग जाते हैं। तो एडवांस्ड कॉम्प्लिकेटेड किस्म का इलाज तो नहीं, मगर जो बेसिक इलाज है उसकी फैसिलिटीज वहाँ अगर फौरन मौजूद नहीं होती तो तीन चार दिन के अंदर वो कैपेसिटी बन जाती है कि उनको आप इस तरह की मदद फराहम कर सकें। बेसिक सी चीज होती है, मगर यू नो अक्सर वहाँ पे कभी बिजली नहीं होती, यू नो पंखे नहीं होते, टॉयलेट्स डिसफंक्शनल होते हैं, ये सारे मसाइल हैं। मगर क्योंकि लोग वहाँ पर इकट्ठा क्लस्टर हो जाते हैं तो वहाँ पर उन्हें सर्विसेज फराहम करना फिर भी ज्यादा बेहतर आसानी से हो सकता है। जो आरजी कैंप्स की रसाई, सॉरी नाजिश, वहां तक की रसाई भी रिलेटिवली फिर आसान होती है क्योंकि ऑलरेडी जो सप्लाई चेन जी मौजूद होती है। मगर अभी जैसे सैलाब में इस वक्त मेन रोड्स भी कट ऑफ हुई हुई हैं, तो आप इमदाद पहुंचाने के लिए ट्रकें नहीं पहुंच पा रही बहुत सारे इलाकों में। मगर क्योंकि ये लोकल इंतजामिया करती है तो उनको बहुत ज्यादा डिस्टेंस कवर नहीं करना होता, वो उसी इलाके के अंदर ऑलरेडी मौजूद होते हैं, तो इसलिए थोड़ी सी एक्सेस की आसानी हो जाती है। तो जी I'll let you continue. पहले जरा ये आरजी कैंप और जो बाकी वो उस पे बात कर लेते हैं और फिर ये एडवाइस के किस तरह से ये अक्सर जैसे जब दरिया में सैलाब आता है तो बंद के ऊपर लोग चले जाते हैं एम्बैकमेंट्स पे या जहां भी उन्हें थोड़ा सूखा इलाका मिले। अक्सर रोडों के साइडों पर आप देखेंगे वो या तो टाट अगर मिल जाए वो लगा लेते हैं या चादरें या झाड़ियां कोई भी चीज से वो थोड़ा सा प्रोटेक्शन बना के दीवार किस्म की बना के वहां पर रुक जाते हैं। ये इसलिए मैंने जो देखा है, अगर आप उनसे पूछें कि आप यहाँ पर क्यों और कैंप में क्यों नहीं जा रहे, तो वो उनकी माल मवेशी का बहुत बड़ा मसला होता है, क्योंकि ज़रई जो आपके इलाके हैं, जो उनकी इकोनॉमी है, वहाँ पर जो ये भेड़ बकरियाँ गाय भैंसें जो हैं, ये इनका सबसे बड़ा असासा यही होते हैं। तो अक्सर तुमने देखा है सैलाब में वो भी बह के डूब जाते हैं, मर जाते हैं, मगर जहाँ वो रह जाते हैं उन्हें लोग बचा पाते हैं। हम लोगों से ये तवक्को नहीं कर सकते कि उन्हें छोड़ दें, क्योंकि उनका ये सबसे बड़ा एसेट होता है, उनकी जिंदगी में एक बहुत अहम रोल, न्यूट्रिशनल रोल, हर तरह से ये प्ले करते हैं। तो जहाँ उनके पास माल मवेशी होते हैं वहां पर हम देखते हैं कि वो एम्बैंकमेंट्स पे रुक जाते हैं, कहते हैं कम से कम हम इनका ख्याल तो यहाँ पे रख सकते हैं। एक तरफ तो ये एक प्रैग्मेटिक अप्रोच है, दूसरी तरफ इंतजामिया के लिए ये एक क्राइसिस होता है, क्योंकि इसका मतलब दो खानदान एक जगह है, तीन खानदान एक जगह है, इलाका बहुत बड़ा है, आपको पता नहीं कौन कहाँ पे रुक गया है क्योंकि कोई डेजिग्नेटेड स्पॉट नहीं है। तो उनको ढूंढना, पता करना कि कौन से लोग कहाँ पर क्लस्टर हुए हैं, अक्सर ये थोड़ा इसमें टाइम लगता है कर लेते हैं,
इंतजामिया कर लेती है, उन तक खाना तो पहुंचा लेते हैं, मगर उनके पास कैंप्स अब मुश्किल है। जब तक मोबाइल मेडिकल कैंप्स हों उससे पहले ज़रा मुश्किल है कि आप जाके इंडिविजुअल जहां पे 4-5 या 60 खानदान है वहां पर आप इस वक्त हम देख रहे हैं कि स्किन इन्फेक्शन शुरू हो गए, तो इसके लिए आप डॉक्टर्स को लेके जाएं, उसमें थोड़ा टाइम लगता है। ये ज़रा एक थोड़ा सा चैलेंज रहता है इंतजामिया के लिए, मगर जब ज़्यादा नंबर्स में लोग होते हैं तो उधर वो आई थिंक थोड़ा ज़रा टाइम ज़्यादा लगता है, मगर वो भी मार्क हो जाते हैं, वहाँ तक भी हम देखते हैं कि इमदाद पहुँचने लगती है। और ये तफरीक नाज़िश मुझे लगता है बड़ी अहम और ज़रूरी भी है, हालांकि इससे मुश्किल ज़रूर होती है, लेकिन अगर आप मजबूर करेंगे लोगों को कि वो अपना मवेशी और जानवरों को मतलब छोड़ आएँ, तो वो उनकी लाइवलीहुड के लिए एक बड़ा कैटास्ट्रफी होगा। तो इसलिए ना उनको उसमें शामिल किया जा सकता है और ना उनको मजबूर किया जा सकता है जानवरों को छोड़ना। और वो भी बात समझ में आती है क्योंकि जो डेजिग्नेटेड कैंप्स हैं तो स्कूल है ना, अब स्कूल में लोग नहीं आ रहे, इसके अंदर वो आपके यू नो भैंसों की जगह तो नहीं बना सकते, तो उनकी भी एक लिमिटेशन है जो कैंप्स बना रहे हैं सरकारी तौर पे, उनके लिए भी एक लिमिटेशन है, मगर लोगों की भी है क्योंकि बाद में जब ये लोग वापस जाएंगे जो सबसे ज्यादा उनके लिए इम्पोर्टेंट चीज़ होती है दैट गेट्स देम बैक ऑन देयर फीट, आई थिंक इसमें ट्वीट में मैंने लिखा हुआ भी है, वो यही जानवर हैं, वो यही माल मवेशी हैं जो उनको इनेबल करती हैं कि अब वो वापस अपनी कोई न्यूट्रिशनल लेवल को रिस्टोर कर सकें या आगे काम करने के लिए अपने पैरों पर खड़े हो सकें। तो ये एक क्राइसिस है, मगर इसको फिर अकॉर्डिंगली डील करना है। कल मैं देख रही थी कोई सजेस्ट भी कर रहे थे साहब ट्विटर पे कि आप इन्हें टैग कर दें जानवर को NIC के साथ, वो भी एक अच्छा आई थॉट इट्स अ गुड एडवाइस, मगर वही है कि जब सैलाब आया हुआ है पानी का रेला है, लोगों के खड़े होने की जगह नहीं है, तो लोग यू नो बकरियों की जगह किधर से बनाएंगे। तीसरी चीज ये है कि लोग अपनी जमीन या अपना घर छोड़ना नहीं चाहते, तो घर का जो डैमेज स्ट्रक्चर है या टीला है वो कहते हैं हम इधर रुक जाएंगे, या घर की छत है, अक्सर हम देखते हैं ये भी होता है कि वो कहते हैं अच्छा खानदान वाले चले जाएं, एक दो लोग रुक जाएंगे, वो बच्चों को जो खवातीन हैं औरतों को भेज देते हैं, छोटे बच्चों को भेज देते हैं, खानदान के थोड़े मर्द भी चले जाते हैं उनके तहफ्फुज़ के लिए, मगर थोड़े से 2-3 रुक जाएंगे कि हम इधर ही हैं क्योंकि कोई इस इलाके पर कब्जा ना कर ले या कॉम्पनसेशन में हमारा नाम नहीं किसी और का नाम जाए तो हमें इस जगह को छोड़ नहीं सकते। अक्सर हमें देखा है कि लोगों के पास आपको जमीनों के अपने इलाके के कागजात नहीं होते, यू नो वी डोंट रियली हैव लैंड रिकॉर्ड्स, और जहां होते भी हैं तो अक्सर जमीन उनकी होती नहीं, कोई लैंड ओनर की होती है, उन्हें सिर्फ वहां स्क्वाटर के तौर पे बैठे हुए होते हैं या वहां पर काम कर रहे होते हैं, तो उनके पास कोई प्रूफ ऑफ ना ओनरशिप है ना कोई क्लेम है, तो कहते हैं अगर ये जगह हमने छोड़ दी तो ये जगह हमारी चली जाएगी, तो इस वजह से फिर वो नहीं जाते हैं सारे लोग। वहां सबसे बड़ा प्रॉब्लम आई थिंक वहां पर होता है कि 2-3 लोग कोई गांव के 2-3 घरों में 2-3 लोग छत पे बैठे हुए हैं और वो कह रहे हैं अब आप हम यहाँ पे आके हमारी मदद करें, तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है। और ये उनकी भी मजबूरी, अगेन आई थिंक जो मैं एक चीज आपका जो एक्सपीरियंस है और जो आप समझा रही हैं ये मैं चाह रहा हूँ लोगों तक पहुंचे ताकि लोग समझ सकें, इसमें जो बहुत सारे लोग हैं जो इम्पेशेंट है जो चाहते हैं कि वो अपनी इमदाद अपने टर्म्स पे दें, ये बड़ा जरूरी है समझना कि ये क्या क्या मजबूरियां हैं रियासत की, इंतजामिया की और उन लोगों की जिनको हम लोग जिनकी इमदाद करना चाहते हैं। जी बिल्कुल। ओके लेट्स मूव क्विकली नाउ अपना लेसन टू आपने लिखा है कि इफ यू आर ऑन द ग्राउंड ऑलरेडी तो आपने जिले इंतजामिया को हेल्प करना है, रेस्क्यू फेज में जो जरूरियात हैं वो मुख्तलिफ हैं और इस वक्त इमीडिएटली फंडिंग जो है वो बहुत अहम है और टेंट्स जो है बहुत अहम है, जारी बात है फूड और मेडिसिन अहम है, लेकिन जहां भी हो सके हर तरह से आप जिले इंतजामिया के साथ, ये आप जरा जस्ट एक्सप्लेन अ लिटिल बिट फर्दर कि ये जो मुतासर इलाकों में सरगर्म जो कैंप्स की शिनाख्त में जिले इंतजामिया की मदद करें ये आप क्यों इस पे फोकस कर रही हैं? देखिए मदद आप जाहिर सी बात है जब आप सैलाब जदगान के लिए गए हैं तो आप एक्चुअली बुनियादी तौर पे मदद सैलाब जदगान की करना गए हैं, आप जिला इंतजामिया की ऑब्वियसली हेल्प करने नहीं गए, मगर क्योंकि उनकी ये जिम्मेदारी है कोऑर्डिनेशन बहुत बहुत जरूरी होती है। देखें शुरू में आप आई थिंक ये आगे जाके आप इस पे देखेंगे, मैंने एक दो और भी चीज़ें लिखी थी, अगर जब कोऑर्डिनेशन नहीं होती तो आप रेप्लिकेट भी एफर्ट करते हैं, यानी एक जगह होगी जहाँ दिन में 6 दफ़ा खाना पहुँच जाएगा 4-3-4 मुख्तलिफ ग्रुप्स के जरिए, थोड़ी जगहें होंगी जहाँ कोई नहीं पहुँचेगा,
तो एक इवन अप्रोच की जरूरत होती है। इंतजामिया ये नहीं कहती कि सब कुछ आप हमें दे दें, मैंने नहीं देखा कभी कि वो कह रहे हैं कि ये चीजें आप हमें दे दें या वो कहें कि यहाँ पर आप काम नहीं करें, मगर जस्ट अ सेंस ऑफ कोऑर्डिनेशन कि कौन सी चीज की जरूरत है। अगर कोई अटका हुआ है कहीं पर, अब आप सोशल मीडिया, पहले नहीं होता था 2010 के सैलाब में उस तरह से, हमारे पास स्मार्टफोन्स का एक्सेस नहीं था, अब है कि आप किसी को जीपीएस लोकेशन भेज सकें कि जी फलाने जो यहाँ पर हैं 100 लोग यहाँ पर अटके हुए हैं उनको रेस्क्यू कर लें। तो अब ऑब्वियसली जो आपकी सिविल सोसाइटी है या जो इनफरादी तौर पर लोग मदद करने गए वो बोट्स लेके तो नहीं पहुँच सकते ना, वो तो करना तो इंतजामिया ने ही है, मगर आई थिंक ये जरूरी है कि आप उनके साथ थोड़ा कोऑर्डिनेट करें क्योंकि नीड्स बदलती रहती हैं। देखिए फौरी तौर पर इस वक्त सबसे पहले लोगों की जरूरत है कि एक रहने की जगह हो, टेंट हो, सर पे कोई तरह का प्रोटेक्शन मौजूद हो और खाने पीने का सामान मौजूद हो। थोड़े इलाकों में ड्राई राशन की जरूरत है जहाँ वो पका सकते हैं खाना, जमीन पर आग जल सकती है कोई तरह से, थोड़ी जगहों पर ये पॉसिबल ही नहीं है तो वहाँ पर पका हुआ खाना आपने पहुँचाना होगा, मगर ये नीड बहुत जल्दी रैपिडली चेंज होती है। अभी हमने देखा है कि पिछले 24 घंटे में हम सुन रहे हैं दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों से इमदाद पहुँचना शुरू हो गई है, तुर्की का मैंने पढ़ा था, सऊदी अरेबिया का मैंने पढ़ा था, यूएई का पढ़ा था, बाकी जो यूरोप वगैरह से मेरे ख्याल ऑन रूट है अभी तक पहुंची नहीं है। तो ये भी इसी तरह की मदद के तरीकेकार होते हैं, एक दफा ये चीजें सब पहुंच जाती हैं तो वो पर्पस थोड़ा सा स्ट्रीमलाइन हो जाता है, फिर आपको नेक्स्ट स्टेप पे तवज्जो देनी होती है कि अब ये पानी उतरेगा तो जब उतरेगा तो लोग वापस कैसे जाएंगे, उनके पास ट्रांसपोर्ट है या नहीं है, वापस जाएंगे उधर उनके पास किस हालत में घर होगा, उनको माल मवेशी क्या हम प्रोवाइड कर सकते हैं नहीं कर सकते। आई एम श्योर ये BISP कार्ड एक्टिवेट होंगे 100% इससे अभी आते हैं, बिकॉज़ आपने इस पे जो है वो लिखा भी है। मैं तरतीब में जाना चाह रहा हूं कि लोग जो आपका जो थ्रेड देखा उसके तहत तीसरा जो सबक आपने लिखा वो ये कि अपने डोंट क्रिएट अ मेस इन योर अटेम्प्ट टू डू गुड एंड कोऑर्डिनेशन इज इंपॉर्टेंट। अच्छा इसमें कि लोगों को बुरा भी लगेगा लेकिन मेरा ख्याल है ये समझना और आपका इसमें समझाना जो है वो बड़ा जरूरी है। आपने पहले तो कहा कि जिला इंतजामिया के थ्रू जाएं, फिर आपने रीइंफोर्स किया कि आप प्लीज डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को साथ साथ रखें। उसमें जो एग्जांपल दिया कि डिस्ट्रीब्यूटेड कुक फूड 3-4 दिन आप करने के बाद जो है अगर आपने कोऑर्डिनेट ना किया तो शायद दूसरे ये देखें कि भाई ये कवर्ड है, और वो फिर आपके जाने के बाद अगर आप 3 दिन बाद चले जाएंगे तो वो जो जरूरत है वो पूरी नहीं हो रही होगी। तो ये जरा I mean, have you seen this happen before? ये क्यों आपके ज़हन में आया कि ये coordination का ये वाला है? क्योंकि ज़ाहिर सी बात है कि जो इंफरादी तौर पर स्पेशली जो voluntarily लोग जाते हैं वो बहुत अरसे के लिए नहीं जाते, वो थोड़े अरसे के लिए ही जाते हैं। तो अगर आप 3 दिन तक कहीं पे खाना बांट रहे हैं, 4th दिन आप उठा के चले जाए वहां से, तो अगर किसी को मालूम नहीं तो वहां तो कोई नहीं पहुंचेगा ना मदद लेके, वो कहेंगे वो लोग एक ग्रुप वहां पे है वो कर रहे हैं, अब उन्हें क्या पता कि वो ग्रुप चला गया है वहां से। एंड इट्स नॉट जस्ट अबाउट फूड, यू नो, कंबल बांटने, टेंट बांटने, अगर आपको पता है कि अच्छा जी फलाने इलाके से लोग आए हुए हैं वो वहां पे हेल्प कर रहे हैं तो उन्हें नहीं पता कि अब आप हेल्प नहीं कर रहे हैं या आप फॉर इंस्टेंस सिर्फ एक तरीके की हेल्प कर रहे हैं। थोड़े लोग हैं वो सिर्फ मेडिकल कैंप्स लगाते हैं, वो वहां पर और चीजें नहीं बांट पाते या सैनिटेशन के प्रोडक्ट्स नहीं दे सकते। अब इंतजामिया को नहीं पता कि कौन, अगर उन्हें नहीं मालूम है तो वो कहेंगे अच्छा जी यहाँ पे सारी चीजें कवर हो रही हैं। अगर उन्होंने पता चले कि जी ये लोग सिर्फ मेडिकल कैंप के लिए गए तो इवन दो ये लोग वहां पर मौजूद हैं, खाने पीने का इंतजाम हमें फिर भी अलग से करना है। तो आई थिंक एक सिर्फ एक कोऑर्डिनेशन का रोल इसमें बहुत जरूरी होता है कि आपको मालूम हो कौन कहाँ पर क्या कर रहा है कितने अरसे के लिए, वरना रेप्लिकेशन भी होती है। जैसे मैं भी जिक्र कर रही थी, एक जगह जो शायद रोड से थोड़ी करीब हो वहाँ बहुत सारे लोग पहुँच जाते हैं, जो रोड से जरा दूर हो शायद उनका नहीं पता, कोई भी नहीं पहुँचता। तो आई थिंक वो स्ट्रीमलाइन करने के लिए, अगेन मैं कह रही हूँ, ये आपकी इंतजामिया रुकावट नहीं पैदा करती, आप उन्हें सिर्फ बता दें कि यहाँ पर ये हो रहा है, they need the help. वो भी इस वक्त inundated हैं, they do need the help. Exactly, and that brings us to lesson 4, जो चौथा सबक है, क्योंकि मेरा ख्याल है अक्सर जो hesitation होती है ज़िला इंतजामिया के साथ काम करने से, ये किसी भी रियासती या हुकूमती जो इदारे हैं या इंफराद जो officials हैं उनके साथ, या बड़ा ये एक notion है कि पूरा system corrupt है और पूरा खराब है, इसमें हम नहीं जाते कि है कि नहीं, लेकिन ऐसे वक्त में फिर आपका जो चौथा सबक था लीव योर notions ऑफ corrupt officials एट होम, उनकी मसलों में मजीद इजाफा ना करें, और फिर आपने आखिर में ये भी कहा कि पीपल हैव लॉस्ट एवरीथिंग विल से दे रिसीव नथिंग, लेकिन
मे बी दे हैव, तो वो स्केल ऑफ लॉस इतना ज्यादा है कि वो इस तरह से बात करते हैं. इस हालत में भी आपने कोशिश करनी है कि जिले इंतजामिया को डाउट नहीं करना और उन्हीं के साथ कोऑर्डिनेट करना. से अ बिट मोर अबाउट दैट. देखिए, मैं ये बिल्कुल नहीं कह सकती कि कोई भी करप्शन नहीं करता. हमने कोविड के दौरान भी देखा, वीडियोस आए थे कि कोई लोग थोड़े इमदाद लेके इंतजामिया के साथ एसोसिएटेड थे, वो घर लेके जा रहे थे और सोशल मीडिया के थ्रू वो एक्सपोज हुआ और उसके ऊपर फौरी एक्शन हुआ. तो ये अकाउंटेबिलिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट. मैं उसको बिल्कुल अंडरमाइन नहीं कर रही, ना मैं कह रही हूँ कि कोई गलत काम करता नहीं, मगर बाय एंड लार्ज एज अ होल आप पाकिस्तान के कोई भी डिस्ट्रिक्ट में चले जाएं, मैंने देखा है वो दिन में 18 घंटे घुटने जितने पानी में खड़े होकर काम कर रहे होते हैं, चाहे वो सियासतदान भी हों. उनमें ऑफकोर्स वो हो सकता है कि कभी वो फोटो अपॉर्चुनिटीज के लिए करें, वो मीडिया से कहें आए देखें हम क्या कर रहे हैं, वो मसाइल भी साथ साथ चलते हैं, तो मैं उनको बिल्कुल एक्सक्यूज नहीं कर रही हूँ. मगर एज अ होल मैंने ये नहीं देखा कि कोई अपने इलाके को छोड़ के शहर आके बैठ जाए और कहे कि वहां पर वो खुद ही हैंडल करते रहे. नहीं, एंड वी आल्सो सी सो मेनी एग्जांपल्स, नाज़िश, वी सी सो मेनी एग्जांपल्स ऑफ पीपल एट पुटिंग देयर ओन लाइव्स एट रिस्क. और जो मैं कह रही थी, डोंट ऐड टू दैट प्रॉब्लम्स, मेरा ये था कभी कभी लोगों की जायज डिमांड्स भी होती हैं, मगर वो जायज डिमांड्स उस वक्त पूरे करने की कैपेसिटी नहीं होती. तो मैंने ये भी देखा है जब शहरों से लोग मदद करने जा रहे हैं, वो डीसी को फोन कर रहे हैं कि जी इस इलाके में बिजली नहीं है तो आप बिजली ऑन करें, या यहाँ पे इंटरनेट क्यों नहीं चल रहा, आप इंटरनेट ऑन करें. अब ये जायज डिमांड, मैं ये नहीं कह रही हूँ ये बात गलत है, मगर वो ऑलरेडी आपकी कोपिंग कैपेसिटी एग्जॉस्ट हुई भी होती है, वो मजीद आपकी मदद नहीं कर सकते. आप लोगों की मदद के लिए गए और उन्हें ऑफकोर्स फैसिलिटेट करना बिल्कुल चाहिए, मगर थोड़ा सा आई थिंक रैशनलाइज करें आप इस डिमांड को. ये हम नहीं एक्सपेक्ट, तवक्को ये नहीं कर सकते कि हमारी कोई मदद करे ताकि हम वहां जाके किसी और की मदद करें. तो आई थिंक अपनी एक थोड़ी सी रैशनलाइजेशन की जरूरत है कि किस हालात में लोग वहां पर काम कर रहे हैं. और कभी कभी आपकी बहुत इजीली फैसिलिटेटेड चीजें हैं जो उस वक्त नहीं हो सकती, क्योंकि सिस्टम अपनी कैपेसिटी से ऑलरेडी बियॉन्ड होता है. तो कभी कभी आपकी जायज डिमांड्स के लिए भी कैपेसिटी उस सिस्टम की उस वक्त नहीं होती. तो एक तो ये चीज, जिन लोगों, जो लोग सब कुछ जिनका चला गया है, तो वो आपको खुश होकर ये नहीं बता सकते कि जी किसी ने हमें दो आटे की बोरियां दी हैं. ये लोगों से तवक्को आप ना रखें. तो जब उनका सब कुछ लुट गया है, तो वो आप जो मदद मिली है वो उसको एक्नॉलेज नहीं करते. वो नहीं कहते, वो कहते हैं हमारी तो पूरी जिंदगी बह गई है. आप कह रहे हैं कि लोगों को बताएं कि हमें आटा चावल मिल गया है और तेल मिल गया. तो एंड इट्स कम्प्लीटली अंडरस्टैंडेबल, इट्स ह्यूमन नेचर कि आप इस चीज का ग्रेटिट्यूड नहीं एक्सपेक्ट करें. मगर एट द सेम टाइम आप ये भी समझें कि अगर वो कह रहे हैं कि किसी ने कुछ भी नहीं किया, इसका एक्चुअली ये मतलब नहीं है कि किसी ने कुछ भी नहीं किया. बहुत अक्सर वो स्केल ऑफ लॉस इतना होता है कि ये सारी चीजें बेमानी सी लगती हैं, कि जितनी उनकी मदद कोई करना चाहे. इट्स अंडरस्टैंडेबल. ब्रिलियंट, आई थिंक ब्रिलियंटली फ्रेम्ड और बिल्कुल दुरुस्त. हमारा क्योंकि टाइम जो है काफी, मैं चाह रहा हूँ इसको हम कॉम्पैक्ट रखें, तो अगले जो 5 या 6 सबक रह गए हैं वो हम बहुत जल्दी से उसमें से गुजरेंगे. लेसन 5, नाज़िश, सामने लिखा है, व्हाई डू यू से फाइंड अ लोकल एनजीओ? मतलब लोग अगर खुद करना चाहें तो क्या उसमें क्या इशू है? कोई इशू नहीं है, करें खुद. मगर आपको मालूम नहीं होगा कि किसको मदद मिल चुकी है, किसको नहीं मिल चुकी है, किसकी क्या जरूरत है, किसके पास और कौन कौन से एक्सेस हैं, और आपने जाना कहाँ है. अगर आप डेजिग्नेटेड कैंप्स के अंदर नहीं है, लोग किस तरफ होंगे कहाँ पर, उनको फौरन किस चीज़ की जरूरत है, और अगर फौरन की जरूरत नहीं है तो आइंदा किस चीज़ की जरूरत होगी. और अब आप, मैं आपको एक 2010 का एग्जाम्पल दूँ कि वो रिवरीन फ्लड था, सैलाब का पानी दरिया के जरिए पहुंचा था. तो हमारी नेवी फॉर एग्जाम्पल बिल्कुल मौजूद थी, उन्हें मैंने देखा है 24 घंटे उन्होंने काम किया था, कश्तियों पे वो थे. मगर वो कश्तियां जो थी वो पाकिस्तान फिशर फोक फोरम उन्हें ऑपरेट कर रहा था, क्योंकि वो जो छोटी छोटी बीच में से दरिया, वो जो दरिया तो उन्हें मालूम था, मगर जो छोटी छोटी स्ट्रीम्स अंदर से जाती हैं कम्युनिटीज के अंदर, उसका नेवी को भी नहीं अंदाजा था, क्योंकि फिशर फोक फोरम वहां पर सईद बलोच जिस ऑपरेशन को हेड कर रहे थे, उन्हें वो पतली पतली जगहों का मालूम था कि पानी का रास्ता इधर से, तो ये कम्युनिटी यहाँ पर स्ट्रैंडेड है. तो नेवी भी मदद उन लोकल से ले रही थी कि अच्छा जी उधर तक पहुँचने का हमें रास्ता बता दें. तो ओपन सीज का उन्हें पता था, मगर जो ट्रिब्यूटरीज पतली पतली अंदर जो जा रही हैं उसका उनको भी नहीं अंदाजा था. तो ऑब्वियसली आई मीन आई थिंक दिस इट्स सेल्फ एक्सप्लेनेटरी दैट यू नीड लोकल असिस्टेंस. या नो, ब्रिलियंट. प्लीज पे देम, दैट्स व्हाट आई जस्ट वांट टू से. जी. Yeah.
आई थिंक आपने वो लिखा भी है कि यू नो एनजीओ से आप ये उम्मीद ना रखें, आपने लिखा नहीं है बट वी शुड स्टेट दिस कि एनजीओ से या जो लोकल ऑर्गेनाइजेशन हैं वहाँ पे थोड़ी देर तो लोग वॉलंटियर कर सकते हैं, लेकिन उनको पे करना भी जो है वो अहमियत कहाँ मिले. लेसन सिक्स, वाटर प्यूरिफिकेशन टैबलेट्स, डिजीज आउटब्रेक, सिक्योर सप्लाई चेन एंड देन कॉम्पनसेशन के तौर पर लाइव स्टॉक और लाइव स्टॉक फॉर्डर, ये इसका जरा वेरी क्विकली बताएंगे जो बचाव के बाद अगला मरहला है, इसमें आपने ये तीन चीजें क्यों प्रायोरिटाइज की? देखें पानी, देखें 2010 और 11 के सैलाब में पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी सक्सेस थी वो ये था कि कोई डिजीज का आउटब्रेक नहीं हुआ था. और देखें हुकूमत का एक ये है कि आपको हुकूमत जो है हमें इनविजिबल होती है टिल इट्स डिसफंक्शनल. वी सी अ गवर्नमेंट थ्रू डिसफंक्शन, कि यानी कि कोई चीज़ जब जिस तरह से चल रही होती है उस तरह से आमतौर पर चलती रहे तो वो इनविजिबल चीज़ होती है. यानी कि हम अगर आप गाड़ी चला रहे हो हम ये रुक के नहीं सोचते ओ देखो आज ये सिग्नल चल रहा है ना. जब सिग्नल नहीं चल रहा होता तब हमें नजर आता है कि ओ कोई चीज़ ब्रेक डाउन हो गई है, अब क्योस हो गया है, ट्रैफिक हो गया है, क्योंकि जो चीज़ होना चाहिए वो हो नहीं रही है. मगर जब वो सिग्नल चल रहा होता है तो उसके लिए कोई ग्रेटफुल नहीं होता, कोई ये नहीं कहता अल्लाह का शुक्र कि आज सिग्नल चल रहा है. तो आई थिंक इट्स द सेम विद द गवर्नमेंट, इट्स विजिबल बाय डिसफंक्शन. जब वो कोई चीज़ आमतौर पर चल रही होती है वो हमें नजर नहीं आती. इस वक्त भी So I नहीं, sorry to cut you off, Nazish, because we have a time constraint, मैं सारे lessons पूरे करना चाह रहा हूँ. Lesson 7 आपने लिखा है source locally, और इसमें आपने again ये जो pay them as coordinators वाली बात की, इस lesson का हिस्सा है ये. local sourcing के बारे में जरा please जल्दी से समझाएं. जिस हद तक local economies भी collapse हो जाती हैं, है ना, तो इस वक्त तो आई मीन जहाँ जो सैलाब जदगान है उसमें दुकान वाले भी सैलाब जदगान है, उनके भी स्टॉक सारे तबाह हो गए. मगर एक तरीके कार ऑफ रिवाइविंग कम्युनिटीज इज आप उनकी इकोनॉमी को फिर बोल्स्टर करें. तो जहां पॉसिबल है अगर लोकल स्टॉक्स कोई चीज के लिए उन्हें इस्तेमाल करें. खाना आपने पकाना है, लोकल्स को हायर कर लें कि आप यहाँ खाना पका लें, क्योंकि वो जो कैश इंजेक्शन है वो उन्हें रिवाइवल की तरफ लेके जाता है. और ये हुकूमतों को इसका अक्रॉस द वर्ल्ड अंदाजा है. आप देखेंगे कि आगे जाके वो जो पब्लिक वर्क्स, जो सारी यूटिलिटीज कोलैप्स हो गई हैं उसके लिए भी अक्सर कैश फॉर वर्क प्रोग्राम्स होते हैं, कि आप लोगों की मदद करने के ये तरीके कहते हैं कि अच्छा चलें हम आपको एक सर्टन अमाउंट ऑफ मनी पर डे देंगे, आप यहाँ के गटर नाले रिस्टोर करने में काम करें. कैश फॉर वर्क का कॉन्सेप्ट यही है कि आप कितनी जल्दी एक तो वहाँ के इंफ्रास्ट्रक्चर को रिस्टोर कर सकते हैं, मगर वहाँ के लोगों को इंडिपेंडेंस की तरफ वापस कैसे लेके आए. बाय गिविंग देम इकोनॉमिक रिसोर्सेज सच एज लोकल सोर्सिंग, यू नो, लोकल परचेसेस, लोकल पेमेंट्स. Got it. Lesson 8 is a little bit later. यानी कि ये जब immediate जो recede होगा, पानी भी recede होगा, attention भी recede होगी, तो फिर risk के card का जो है खास mention किया है, ये जरा बताएं. जी देखिए ये BISP कार्ड हमारे पास इट्स अ फैंटास्टिक पॉसिबल. इसे एहसास प्रोग्राम में स्केल अप किया था तो सो व्हिच वाज आल्सो इंपॉर्टेंट. सो आई थिंक दिस विल बी अ क्रिटिकल कॉन्ड्यूइट लेटर ऑन, क्योंकि आप लोगों को पेमेंट्स भी करेंगे, आइडेंटिफाई भी कर सकते हैं वो सारी चीजें, यू नो, जियो लोकेशन टैग हो सकती है. आपके पास एक सोशल सिक्योरिटी सिस्टम मौजूद है, उस सिस्टम के ऊपर ही बिल्ड करने की जरूरत है. फेजेस में ही होता है वो. ऑब्वियसली इस वक्त तो ना ATM चल रहे हैं ना बैंक्स कोलैप्स हुए हैं, तो इस वक्त नहीं. अगेन जैसा मैं वाटर प्यूरिफिकेशन टैबलेट्स का पहले कह रही थी, ये फेजेस में होगा कि इस वक्त तो आपकी फौरी जरूरत है. हमारे पास सॉरी पिछला पॉइंट जो मैं आपसे कह रही थी कि गवर्नमेंट अवेलेबल थ्रू डिसफंक्शन, डिजीज आउटब्रेक नहीं हुआ ये बात हम नोट नहीं करते, मगर हमें करना चाहिए, क्योंकि सबसे ज्यादा दुनिया भर में सैलाब के अंदर जो लोग मारे जाते हैं वो डिजीजेज में होते हैं, जो वाटर बॉर्न डिजीजेज होती हैं, कोलेरा, डेंगी, टाइफॉइड, मलेरिया, आई मीन सारी चीजें. इस वक्त क्योंकि पानी चल रहा है, पानी का रेला है, तो डेंगी वेंगी वो फिर बात की बात है, वो खड़े पानी पे डिजीजेस होती हैं. रेले के पानी में अब जैसे फॉर इंस्टेंस मलेरिया की रेट्रो वो आई डोंट रिमेम्बर द मेडिकल टर्म, दवाइयां मौजूद हैं उसे प्रिवेंट करने के लिए. तो ये
दैट्स द नेक्स्ट फेज, आप उसे शुरू करें. आप BISP का जो प्रोग्राम है उसके अंदर आप देखें कि जहां आपके शॉर्टफॉल्स थे उसे आप रीइंफोर्स करें. तो आई थिंक यू हैव टू कॉन्स्टेंटली लिव इन द प्रेजेंट बट बी प्लानिंग कि अच्छा अब ये फेज एक हफ्ते में खत्म होगा, एक हफ्ते बाद हमें क्या करना होगा. कॉन्स्टेंट आपको फॉरकास्टिंग और प्लानिंग करनी होती है कि दो हफ्ते बाद क्या नीड होगी, क्योंकि पानी उतरेगा तो लोग वापस जाना शुरू करेंगे, तो आपकी नीड्स बदल जाती हैं. बिल्कुल, फिर टेंट्स डोंट मैटर, देन ट्रांसपोर्ट मैटर्स एंड गेटिंग पीपल होम एंड सेटिंग अप कैश फॉर वर्क प्रोग्राम्स मैटर्स. तो इट्स अ ट्रिकी हॉपस्कॉच बैलेंसिंग एक्ट. कॉन्स्टेंटली आपको इस वक्त हाल में जो काम कर रहे हैं वो तो करना है, मगर साथ साथ एंटिसिपेट करना है कि अगले हफ्ते आपने क्या करना है. आप इसी तसलसल में जो 9th लेसन था वो भी आपने लिखा, और उसमें ख़ास तौर पे कुछ दो जो अहम चीज़ें, एक कि बच्चों के साथ ज्यादती ना हो, और दूसरा सफ़ेद पोश लोगों के लिए मदद मांगना जो है वो बहुत मुश्किल होता है. ये दोनों पॉइंट्स आपने जो है मेंशन किए, और फिर जो आखिरी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है. बच्चों के साथ हमने जैसे देखा था 2010 के सैलाब में मदरसा एनरोलमेंट्स बहुत बढ़ गई थी. ये अच्छी चीज़ है बुरी चीज़ है ये एक अलग बहस है, मगर ये देखना है कि लोग मजबूरी में कर रहे हैं या नहीं. अगर मजबूरी में कर रहे हैं तो क्या मजबूरियां हैं. अगेन अर्ली मैरिजेस, ये सिर्फ हमने नेचुरल डिजास्टर्स में नहीं देखा, कॉन्फ्लिक्ट के अंदर भी देखा है कि लोगों को अक्सर लगता है चलो एक बच्ची की जिंदगी तो हम सिक्योर कर लें. तो लोगों के पास जब चॉइसेस नहीं होती तो फिर वो अक्सर ऐसी चीज़ें करते हैं जो शायद हम कहें कि शॉर्ट टर्म में बहुत ज़्यादा अच्छी चॉइसेस थी नहीं, मगर उस वक्त वो लेते हैं क्योंकि उन्हें इन द हियर एंड देन सर्टेन डिसीजंस लेना होती हैं. अब जैसे तो आई मीन इट्स जस्ट समथिंग टू वॉच आउट फॉर, अक्सर होता है, मगर उस वक्त भी हम लोगों के लिए ऑप्शंस क्रिएट कर सकते हैं कि कोई सिस्टम जहां बच्चों को महफूज रख सकें, चाहे खानदान से दूर मगर बच्चे अपने खानदान के पास वापस जा सकें. मगर हमारी रिसोर्सेज ऑलरेडी ओवर स्ट्रेच्ड हैं, वी डोंट हैव द इंफ्रास्ट्रक्चर टू डू समथिंग लाइक दैट एट दिस पॉइंट. आगे का देख सकते हैं. ये जो दूसरी चीज़ मैंने लिखी थी कि कभी कभी लोग जो हैं उनके लिए बहुत मुश्किल होता है कि इमदादी कैंप्स में वो खुद अप्रोच कर सकें, स्पेशली जिनको लोगों की अना का भी ख्याल रखना चाहिए. तो जब फोटो ऑप्स होते हैं, जो कैमरा मौजूद होते हैं, लोगों के लिए बहुत मुश्किल होता है कि इस वक्त जाके वो लाइन में खड़े हों और फिर उनसे कहा जाए कि जी अब आप बताएं आप कैसा महसूस कर रहे हैं, या आपको आप क्या सैटिस्फाइड हैं जो आपको मदद मिली है. तो इसमें थोड़ी सी ह्यूमन डिग्निटी का सवाल. आई थिंक दैट्स अबाउट इट. फाइनल नाज़िश, ये बहुत ही, मैं समझता हूँ, एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का ये वो है, एक ट्यूटोरियल है जो आपने दिया है. तो मैं खुद भी बड़ा मशहूर हूँ, और मुझे उम्मीद है कि लोग जो है वो इसको देख के, इसको और सुन के आपकी बातों को, उससे जो है मुस्तफीद हुए होंगे. आखिरी जो लेसन है कि बाद में कॉम्पनसेशन पॉलिटिक्स आएगी, और कुछ सोल्यूशंस हैं जो आगे, मतलब आने वाले दिनों में जो है वो आप उसके बारे में बात करेंगे, उसको हम अभी छोड़ देते हैं. बट व्हाट डिड यू मीन बाय दिस, ये जो सियासत है इसके गिर्द जो होगी या जो शायद ऑलरेडी शुरू हो चुकी है. लेकिन वो ये ना कॉम्प्लिकेशन हर एक का क्लेम है कि यानी जिसकी जमीन तबाह हो गई उसको तो कॉम्पनसेशन चाहिए, मगर वो तो लैंडलॉर्ड था, मगर उसकी जमीन पर जो काम कर रहे थे उनका तो कोई उस जमीन पे क्लेम नहीं है. मगर स्पेशली सिंध और बलूचिस्तान की जो स्पेशियल लॉजिक जो है ना वो KP और पंजाब से बहुत मुख्तलिफ है. यानी कि KP और पंजाब में, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में हम देखते हैं एक गांव का अक्सर मतलब होता है ज़्यादा लोग एक साथ रह रहे होते हैं गांव में. एक गांव की पॉपुलेशन 1000 लोग भी हो सकती है, 2000 लोग भी हो सकती है, मगर सिंध के अंदर हम देखते हैं एक गांव का मतलब होता है दो खानदान या कभी कभी एक खानदान के यानी ब्रांचेस को अगर आप इंक्लूड करें एक जॉइंट फैमिली को, तो वो हो सकता है कि 50 लोग हों एक खानदान में, 100 लोग हों एक खानदान में, तो 150 लोगों का गांव. अब 150 लोगों के गांव को सर्विसेज प्रोवाइड करना, वहां बिजली लेके जाना, वहां इमदाद लेके जाना बहुत मुश्किल चीज़ होती है. मगर उनका भी क्लेम होता है क्योंकि वो ज़मीन पर रहकर वहीं पर काम कर रहे होते हैं. यानी जो लैंडलॉर्ड होगा उसी की ज़मीन पर वो अपने टेम्प्रेरी घर बना लेते हैं, वहां पर वो फसलों पर काम करते हैं, वो काम ख़त्म हो जाता है वो चले जाते हैं, मगर उनकी भी इन्वेस्टमेंट उस लैंड पर होती है और उनके भी घर जिस तरह के भी घर हों उधर ही होते हैं, तो उनका भी क्लेम बनता है. जो एक्चुअली जिन्होंने लैंडलॉर्ड से थ्रू अ टेनेंसी एग्रीमेंट जमीन ठेके पे ली हुई होती है काम करने के लिए, या जो बटाई पे काम करते हैं उनका भी क्लेम होता है. मगर आप जब कॉम्पनसेशन देंगे आप देंगे किसको, हर एक का क्लेम जायज है.
मगर एक एक जमीन के ऊपर हुकूमत तीन क्लेमेंट्स को कॉम्पनसेशन नहीं दे सकती. तो ये आई थिंक दीज आर वेरी कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चंस. ये बहुत आसान है कहना कि जी वो सब अपने दोस्तों को पैसे दे देते हैं या अपनी पार्टी के सपोर्टर को दे देते हैं. आई थिंक इस तरह से डिसमिस करना कॉम्प्लेक्सिटी को बहुत आसान है कि आप शहरों में बैठ के कहें कि जी हमें तो पता है ये तो सिर्फ फलाने पार्टी के वर्कर को ही जाएगा. मगर जब आप उसमें जाके देखें कि दीज आर कॉम्प्लेक्स कॉन्टेस्टेशंस विच जिसके लिए शायद हमारे वी नीड टू फाइंड न्यू फॉर्मूलाज दैट रिस्पॉन्ड टू आवर वेरी लोकलाइज्ड रियलिटीज. On that note, Nazish, I think ये जो पेचीदगियाँ हैं ये बहुत अहम है और इस पर हम वापस आपके पास आएंगे इस थ्रेड को लिखने का. और ये जो आपने आज हमें समझाया इसका मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ. आपने ये किया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. इंशाल्लाह जल्द ही आपको वापस जो है तकलीफ देंगे और उस पर बात करेंगे जो पेचीदगियाँ हैं उन पर मजीद. थैंक यू सो मच. थैंक यू फॉर हैविंग मी. खुदा हाफिज़.